ब्लॉग शुरू करता कि तुम सारे बड़े होवोगे। अज का ब्लॉग आप करना ही ट्रैक्टर पर, तो अज करते ही कंप्यूटर क्रास तुम दिखाने हैं। तो मैं आया सी दुकान में रोक लैन, तो आओ तुम दिखाने कितना जाके मिलते हैं, बाकी दिखाने ही यार। तो हम आप जी घर में रूटा बिटर लैन, उत्थे कद्दू करना है, उत्थे कंप्यूटर बनाते, उत्थे कोले गेट आ, उत्थे 5-6 कंप्यूटर करना। तो आओ चलते रूटा बिटर लैके। हाँ जी रूटा बिटर ट्रैक्टर में पा रहा है जी, तुम दिखा दिए ट्रैक्टर टायर टूल डैक में सारा वो लाता वा। तो लोन दिखाने ट्रैक्टर किदा का है, देख सकते मोर किदा का ही ट्रैक्टर तकरीब 2 लाती है। चलो मिलते हैं जी फिर रात। हाँ जी तो चलो चलते हैं। हाँ जी पापा चल रहा करते हैं। हाँ जी मिलते हैं उत्थे जाके। हम चले जी घर में। देखो बदल कितना हो गया वा इधर ठीक है। इधर देखो काली घटा बदल देखो कितना हो गया। चलो हम मिला कद्दू वगैरह करिए ना हम चलते हैं आप घर में। बर्फ पैंदी पई है जी बहुत बहुत। असीं हुण लगे हैं जी बिस्कुट खाण। देखो जी बर्फ के डले किड्डे किड्डे डिगदे रस देख सकते हो। बर्फ वो बदल वो है बिजली कदे पई पहला। तो चलो हुण आपां ही फोन बंद करते हैं जी। मिलते हैं ब्लॉग एंड करन वेले। हाँ जी तो अज के ब्लॉग नूं आपां करते हैं जी इत्थे एंड।
ਜੇ ਬਲੌਗ ਵਧੀਆ ਲੱਗੇ ਤਾਂ ਲਾਈਕ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰ ਦਿਓ, ਕਮੈਂਟ ਕਰ ਦਿਓ ਤੇ ਬਲੌਗ ਨੂੰ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਦਿਓ, ਚੈਨਲ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰ ਦਿਓ। ਤੇ ਚਲੋ ਮਿਲਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਨਵੇਂ ਬਲੌਗ ਦੇ ਨਾਲ।